एवरीवन, गुड मॉर्निंग। मैं प्रतिमा आपका स्वागत करती हूँ मेरे कनाडा ब्लॉग में। फ्रेंड्स, आई होप आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। और आज है मंडे, टाइम होने वाला है 10 और आज मैं स्कूल नहीं गई हूँ क्योंकि अवीरा की तबीयत थोड़ी सी खराब है। मतलब मौसम चेंज हो रहा है और उसका थोड़ा एक्सपोजर भी ज़्यादा रहता है एज के अकॉर्डिंग, तो वही कोल्ड, कफ, चेस्ट कंजेशन, भाव वगैरह दे रही हूँ, सारी चीज़ें दे रही हूँ। मोस्ट प्रॉब्ली कल तक ठीक हो जाएगी। तो मैंने सोचा चलिए एक दिन तो संडे रेस्ट मिला है, एक दिन और रेस्ट देते हैं तो थोड़ा सा उसके लिए मेरे लिए भी कंफर्टेबल हो जाएगा। और ये देखिए घर की हालत। और कल ना मैं कपड़े ज़्यादा धो नहीं पाई थी, मतलब कल संडे था तो सारा दिन मैं अवीरा के साथ ही थी, तो काम थोड़ा कम हुआ है। तो आज मैंने सोचा चलिए काम करते हैं क्योंकि अवीरा सो रही है। मैंने कर ली है चंपी, कपड़े एक लॉट धुल रहा है, सुबह का खाना बन गया है क्योंकि अक्की को और अनु को ऑफिस जाना था। तो मैं बना चुकी हूँ दाल। अभी की आवाज़ आ रही है। ओ तो उठ चुकी है। तो चलिए एक बार मैं फिर कोशिश करती हूँ कि वो सो जाए। तो अब हो गया है अराउंड 11:30। ये घड़ी थोड़ी फास्ट है। और ये देखिए मैं क्या कर रही हूँ, जितने भी गमले थे ना उनकी मिट्टियाँ वगैरह सब निकाल के ना मैं थोड़ा खाद वगैरह डाल रही थी। और मेरे पास मोस्टली डब्बे देखिए क्या है, ये 5 लीटर वाले तेल कच्ची घनी के डब्बे। तो मैंने सबको यूज़ कर डाला, कुछ भी नहीं छोड़ा, यहाँ छोटे डब्बे सब कुछ। तो मैंने सोचा चलिए थोड़ा खाद वगैरह डाल के गमले रेडी करके रखते हैं, जब भी कोई पौधा आए तो हम लगा सके। लेकिन गाइस इसमें ही इतना टाइम लग गया, मतलब मैं ऑलमोस्ट थक गई थी। तो बस इनमें खाद वगैरह डाला और सबको ठीक ठाक करके रख दिया। और ये देखिए सारा फाइनली मैंने सब रेडी कर दिया है, बस अब जाऊंगी नहाने। तो गाइस फाइनली हम लोग फ्रेश हो चुके हैं। टाइम दिखा दो, 2:20 होने वाले हैं। ये घड़ी 10 मिनट फास्ट भी है। और अवीरा को भी नहला धुला दिया है, थोड़ा बहुत खिला भी दिया था, पहले भी उठ गई थी वो। और ये देखिए क्या कर रही है, छितानी कर रही है, छितानी कर रहा है, छितानी। ये भाग रही है इधर से उधर, इधर से उधर। और मैंने जो ये सब फैला रखा था ना, मैं सोची थी आज मैं निपटा नहीं पाऊंगी, टाइम भी हो रहा था, बेटी भी आने वाली थी। और बस इन सबको निपटा दिया है, रख दिया है, क्लीन वगैरह कर दिया है। अक्की आ गई है, फ्रेश हो रही है, तो उसको फटाफट खिला देते हैं, खाना वगैरह दे देती हूँ। और कुल्फी महाराज भी वेट कर रहा है, उसको भी भूख लग गई है। तो चलिए फटाफट कर लेते हैं लंच और फिर मिलते हैं। तो मेरा ना घर में रह के भी रेस्ट नहीं होता है, कुछ ना कुछ चलता है। तो देखिए 5 बजने वाले हैं और मैंने सोचा था लंच करने के बाद थोड़ी देर रेस्ट करूँगी, लेकिन वो हो नहीं पाया क्योंकि अवीरा मैडम बिल्कुल नहीं सोई। वो तब से कुछ ना कुछ करे जा रही है। और अब वो कर रही है स्पेशल डांस, जो कि उसको स्कूल में सिखाते हैं। तो वो मुझे कर करके दिखा रही है, वो भी टेबल के ऊपर चढ़ के। और यहाँ दीदी भी आ गई है, तो दोनों बहनें मस्ती कर रहे हैं। तो बज गए हैं 6 और हो गया है स्नैक्स टाइम। तो मैंने फटाफट अभी के लिए भी बना लिया है दलिया, थोड़ा हैवी बनाया है क्योंकि वो रो रही है। और अक्की के लिए भी मैंने आलू फ्राई कर दिए क्रिस्पी करके, और एग भी फ्राई कर दिया है, तो वो भी दोनों बहनें खा लेंगी। क्योंकि मुझे लगता है अवीरा सोने वाली है, उसे रो रही है कंटिन्यूसली। तो मुझे पता नहीं कि वो कितना खाएगी, जितना भी खा लेगी फटाफट मैं चाहूँगी थोड़ा बहुत खा ले और मैं उसको सुला दूँ, क्योंकि वो दिन भर नहीं सोई है और कोल्ड कफ की वजह से थोड़ी ही डिस्टर्ब भी लग रही है। गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज है नेक्स्ट डे और कल वीडियो एंड नहीं हो पाया था। और ये देखिए अवीरा मैडम क्या कर रही है, पी रही है दूध और ये बिस्किट्स वगैरह निकाल रही हैं। तो दिखाऊं टाइम कितना हो रहा है, ये देखिए हो रहे हैं 3:45। जी हाँ, सुबह के 3:45। एक्चुअली कल मैडम जल्दी सो गई थी, 6 साढ़े 6 बजे ही सो गई थी क्योंकि कुछ खाया नहीं था, जितना खिला सके उतना खाया, उसके बाद वो सो गई। और अब जाके 3 बजे से परेशान हो रही थी, 3 साढ़े 3 बजे उठ गई थी। फिर मैंने उठ के उसके लिए दूध वगैरह गर्म किया, मुझे लगा कि उसको भूख लगी होगी
तो बस अब वो दूध पी रही है, बिस्किट खा रही है। तो बस अब पता नहीं सोएगी कब तक सोएगी, कोशिश करूँगी जल्दी सुला दूँ, बिकॉज सुबह स्कूल भी जाना है। पता नहीं क्या होगा, जा पाएंगे या नहीं। तो फाइनली रेडी हो चुके हैं और टाइम दिखाती हूँ 9:10 और ये है अभी मैडम, ये भी रेडी हो चुके थे। तो लग रहा था कि जैसे आज नहीं जा पाऊँगी स्कूल, लेकिन अभी थोड़ी बेटर है। तो चलिए पहले स्कूल मिलते हैं, नहीं तो लेट जाएंगे, रिक्शा वाले भैया भी वेट कर रहे हैं। चलिए चलिए। सारी दुनिया तो गाइस आ चुके हैं घर, और अक्की अभी को पकड़ के लेके जा रही थी, बट वो हाथ छुड़ा रही है। आजकल ना इसका यही हो गया है, वो हाथ पकड़ के चलना ही नहीं चाहती है, खुद चलना चाहती है। तो चलिए फटाफट चलते हैं ऊपर, लंच करते हैं और फिर मिलते हैं। और यहाँ ना अवीरा सो रही थी, ऑलमोस्ट 6 बज ही गए हैं और मैं उसको उठा रही थी बिकॉज आज डॉक्टर के साथ अपॉइंटमेंट है, उसको लेके जाना है। लेकिन आज वो उठ ही नहीं रहे, मे बी थकी हुई होगी, थोड़ा कोल्ड भी है, तो डॉक्टर के पास लेके जाना है। उससे पहले उसको नेबुलाइज़र करना है, कुछ खिलाना है, तो इसलिए ना मैंने उसे ज़बरदस्ती उठा दिया। और दवाई खिलाना, नेबुलाइज़र लगाना बहुत टफ हो जाता है मेरे लिए, क्योंकि ये बहुत परेशान करती है। तो चलिए फटाफट इसको रेडी करते हैं, नेबुलाइज़र वगैरह लगाते हैं, फिर लेके चलती हूँ डॉक्टर के पास। देखती हूँ आज डॉक्टर साहब क्या बोलते हैं, कितनी इम्प्रूवमेंट है। और डॉक्टर साहब को दिखाने के बाद हम चले गए स्टेशनरी शॉप, क्योंकि वहाँ से दीदी के लिए लेना था पेन, अक्की के लिए। और मैडम ने वहाँ से अपने लिए ले ली एक छोटी सी टॉय कार और एक बॉल। तो बस उसी से वो बहुत खुश है। और डॉक्टर साहब ने भी बोला है कि काफ़ी इम्प्रूवमेंट है, बस 2 दिन और एंटीबायोटिक चलेगी, उसके बाद वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और यहाँ देखिए कितनी मस्ती कर रही है, अब उसे घर ही नहीं जाना है। वो बच्चों को देख के ना वही खेलने की कोशिश कर रही है कि मम्मा आओ खेलो। तो चलिए थोड़ी देर इसके साथ और मस्ती करते हैं, क्योंकि बहुत दिनों बाद वो नीचे पार्क में आई है। तो चलते हैं फिर घर। तो यहाँ अवीरा घर आते ही दीदी के साथ अपनी चीज़ें शेयर कर रही है कि क्या क्या वो लाई है। तो गाइस बच्चे ऐसे ही होते हैं, पता ही नहीं लगता कब बीमार है। अभी भी उसको प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन वो ये 2 खिलौनों से ही खुश हो गई है। तो चलिए गाइस आज का वीडियो मैं यहीं एंड करती हूँ। आशा करती हूँ आपको ज़रूर कुछ ना कुछ अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।